नमस्कार। अभी मौसम कभी बारिश कभी गर्मी कभी ठंडा इस टाइप से चल रहा है। तो उस वजह से अभी हर घर में खांसी सर्दी और बुखार चल रहा है। तो उसके लिए मैं एक दवा बताती हूँ। वो दवा बहुत ही अच्छी है और गारंटी से उससे आराम मिलता है। तो वो दवा इस तरीके से बाहर निकलते हैं तो खेत आते हैं। खेत के आसपास जो बाउंड्री लगी होती है उसमें वो थुअर के पत्ते लगे होते हैं। डंडा थुअर बोलते हैं उसको। और उसका पत्ते तोड़कर अपन ले आओ घर पर और उनको धोकर और फिर उनको धोकर और फिर तवे पर गरम गरम कर लो। और फिर या तो एक कपड़े के अंदर ले लो और उसको अच्छा घुमा घुमा के मसल मसल के रस निकाल लो उसका। या फिर अपने पास ये नींबू का रस निकालने का होता है उसके अंदर रखकर भी रस निकाल सकते हैं। और फिर रस निकाल कर कटोरी के अंदर और फिर उसके अंदर काला नमक डाल लें और काला नमक डालकर हिलाकर और पी लें। और करीब आधी पौन घंटा तक उसके बाद कुछ भी नहीं लेना है। ऐसा 3-4 दिन तक करने से आराम हो जाता है। सर्दी खांसी अच्छी होगी तो बुखार अपने आप चला जाएगा और अपन अच्छे हो जाएंगे। तो आप जरूर से जरूर उपयोग करें। और ये थुअर के पत्ते मैं आपको बताती हूँ। ये इस तरीके से पत्ते होते हैं। और आपको पेड़ अगर देखना हो थुअर का कि कैसा पेड़ होता है तो उसके लिए आपको इस पे यूट्यूब पर भी ढूंढेंगे तो आपको तुअर का पेड़ दिख जाएगा। थुअर बोलते हैं। तुअर एक अलग होता है और थुअर एक अलग होता है। थुअर बोलते हैं। तो आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। कभी आपको सोचो कि कैसे क्या होता है कहाँ जाके देखेंगे तो गाँव की बाहर बागड़ लगी रहती है खेतों पर तो आसानी से मिल जाता है। कोई दिक्कत की बात नहीं। अभी बारिश में तो बहुत ज्यादा मिल जाते हैं। तो आप भी ट्राई करें और इसका फायदा लें। ये देखिए मैंने ये पत्तों को धो लिया है और उनको ये तवा गरम रख दिया है इस पर गैस पर। ये तवा रख दिया है। अब इस तवे पर पत्तों को इस तरीके से रख देंगे। ये इस तरीके से पत्तों को जमा दिया इसके ऊपर। और अब इनको थोड़ी सी कपड़े की हेल्प से ऐसे दबा देंगे तो वो गर्म होने में नीचे तक टच हो जाएंगे। इस तरीके से करना है इसको गर्म करना है। ये इस तरीके से ये इसका पत्ते का कलर बदलते जा रहा है और ये तैयार होते जा रहे हैं। इस तरीके से इन पत्तों को करेंगे। अब ये पत्ते देखिए पूरे कलर बदल गए हैं। अब इसको ये नींबू का रस निकालने का है। गैस मैंने बंद कर दिया है। अब ये नींबू का रस निकालने का इसमें इसे ऊपर दबा दबा कर रस निकाल लेंगे। ये इसमें इस तरीके से रस निकल रहा है। ये इस तरीके से इसका पूरा रस निकल रहा है। अच्छा इसको ऐसे मोड़ मोड़ कर और अंदर रख कर दबा लेना है तो ये पूरा रस इस तरीके से ही निकल जाएगा। तो इसका पूरा निकल गया है। अभी इन पत्तों का निकाल लेंगे। ये इस तरीके से रस निकल गया है। अब इसमें ये काला नमक है थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे। इतना काला नमक डालकर और फिर इसको मिलाकर और पी लेंगे। ये कुनकुना रहे तभी पी लो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। इससे क्या है कि थोड़े गर्म होता है तो गले में सिकाई भी हो जाती है और अच्छा रहता है।
आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को इसका फ़ायदा मिले। और अभी मौसम भी ऐसा चल रहा है, सभी के घर में सर्दी खांसी बुखार का काम हो चल रहा है, तो कम से कम लोगों को राहत मिलेगी घर की दवा से। और अच्छी देसी दवा रहती है तो फायदा, नुकसान भी नहीं होता इससे कुछ। इंग्लिश दवाएं तो नुकसान भी बहुत करती है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और अगर आप इसका उपयोग कर रहे हैं तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर से बताएं कि दवा से फायदा हुआ या नहीं।